नर्मदा नदी, ये धुआंधार फॉल है। शाम का वक्त है, बहुत ही खूबसूरत जगह है। ये साइड व्यू है नदी का। तरह तरह की दुकानें हैं। घोड़े की सवारी भी मिल सकती है आपको। वाटरफॉल से एक छोटा सा स्ट्रीम निकला है, जहाँ पे पानी बहुत कम है। साइड शाम का वक्त है। ये है मेन वाटरफॉल। बोल बे झाटू बोल। अरे जगह नहीं मिल पा रहा है कि ये है वाटरफॉल। चले चले मैं खाता हूँ। मत करो अब उठा के ले पास चले हाँ।
ये मेन वाटरफॉल है नर्मदा नदी का, इसका नाम धुआंधार फॉल है। पानी छोड़ देते हैं।